समझदार व्यक्ति खुद गलतियां नहीं करता, बल्कि दूसरों की गलतियों से जीवन की सच्चाई परख लिया करता है। जिंदगी बदलने के लिए लड़ना पड़ता है और आसान करने के लिए समझना पड़ता है। सपने को पाने के लिए समझदार नहीं, पागल बनना पड़ता है। जीतने का मजा तभी आता है जब सभी आपके हारने का इंतजार कर रहे हों। इंसान कहता है पैसा आए तो मैं कुछ करके दिखाऊं, और पैसा कहता है कि तू कुछ कर तो मैं आऊं। अच्छे लोगों की सबसे बड़ी खूबी यही होती है कि उन्हें याद रखना नहीं पड़ता, वो याद रह जाते हैं। दूसरों की मदद करते हुए यदि दिल में खुशी हो तो वही सेवा है, बाकी सब दिखावा है। मुस्कान और मदद ये दो ऐसे इत्र हैं, जितना अधिक आप दूसरों पर छिड़केंगे उतने ही सुगंधित आप स्वयं होंगे। जिंदगी में इतनी तेजी से आगे दौड़ लगाओ कि बुराई के धागे आपके पैरों ही तले आकर टूट जाएं। अगर आप किसी का अपमान कर रहे हो तो वास्तव में आप अपना सम्मान खो रहे हो। अगर जिंदगी में सुकून चाहते हो तो लोगों की बातों को दिल से लगाना छोड़ दो। जैसा तुम सोचते हो वैसे ही बन जाओगे। खुद को निर्बल मानोगे तो निर्बल, सबल मानोगे तो सबल ही बन जाओगे। आरंभ के लिए आपका महान होना कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन महान होने के लिए आपका कुछ आरंभ करना अत्यंत आवश्यक है। जिंदगी आसान नहीं होती, इसे आसान बनाना पड़ता है। कुछ अंदाज से, कुछ नजरअंदाज से। बातों की मिठास अंदर का छेद नहीं खोलती। मोर को देख के कौन कहता है कि ये सांप खाता होगा। यदि आप वही करते हैं जो आप हमेशा से करते आए हैं तो आपको वही मिलेगा जो हमेशा से मिलता आया है। जो खुद खुश रहते हैं उनसे दुनिया खुश रहती है। जिंदगी में कुछ फैसले बहुत सख्त होते हैं और यही फैसले जिंदगी का रुख बदल देते हैं। आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, लेकिन आप अपनी आदतों को बदल सकते हैं, और निश्चित रूप से आपकी आदतों से आपका भविष्य बदल सकता है। जिंदगी आगे बढ़ने का नाम है, रुकने का नहीं। जहां दूसरों को समझाना मुश्किल हो जाए, वहां खुद को समझाना बेहतर होता है। भीड़ हमेशा आसान रास्ते पर चलती है, जरूरी नहीं वो सही है। अपने रास्ते खुद चुनिए। आपको आपसे बेहतर कौन नहीं जानता। उड़ान बड़ी चीज होती है, रोज उड़ो पर शाम को रोज नीचे आ जाओ, क्योंकि आपकी कामयाबी पर ताली बजाने वाले और गले लगाने वाले सब नीचे ही रहते हैं। परेशानी में कोई सलाह मांगे तो सलाह के साथ अपना हाथ भी देना, क्योंकि सलाह गलत हो सकती है, हाथ गलत नहीं हो सकता। बादाम खाने से इतनी अक्ल नहीं आती जितना धोखा खाने से आ जाती है। दूसरों की गलतियों से सीखें और कभी इतना लंबी नहीं जी सकते कि सारी गलतियां खुद करने का मौका मिले। अच्छी किताबें, अच्छे लोग तुरंत समाज में नहीं आते, उन्हें पढ़ना पड़ता है। जिंदगी वह नहीं है जो आपको मिलती है, जिंदगी वह है जो आप बनाते हो। खुशियां बनी बनाई नहीं मिलती दोस्तों, वे आपके स्वयं के कार्यों से उत्पन्न होती है। शुक्रगुजार होना भी एक आदत है, इसकी आदत डालनी पड़ती है। कामयाब होने के लिए कई बार हमें जो है उसी में शुरुआत कर लेनी होती है, भले तैयारी पूरी ना हो, क्योंकि यह इंतजार करने से काफी बेहतर है। बीच रास्ते से लौटने का कोई फायदा नहीं। लौटने पर भी उतनी ही दूरी तय करनी पड़ेगी जितनी दूरी तय कर लक्ष्य तक पहुंच सकते हो। धैर्य रखिए। आसान बनने से पहले सभी चीजें कठिन होती हैं। जो आपके साथ दिल से बात करता हो उनको कभी दिमाग से जवाब मत देना। जरूरी नहीं कि जिंदगी में हमेशा दूसरा मौका मिले, पहले मौकों के हाथ से ना जाने दो। दूसरों को जानना ज्ञान है, स्वयं को जानना आत्मज्ञान है। जो समझते नहीं उससे नफरत कैसे कर सकते हो। दुनिया की हर प्रेम परेशानी आपकी हिम्मत के आगे घुटने टेक देती है। जिंदगी को भरपूर जीने के लिए सबसे जरूरी है खुशी, यही सबसे ज्यादा मायने रखती है।
साख बनाने में 20 साल लगते हैं और उसे गंवाने में बस 5 मिनट लगते हैं। सच्ची खुशी बांटने पर ही मिलती है, चाहे जीत हो या विचार हो। खुद खुश रहते हैं, उनसे दुनिया खुश रहती है। अगर हम अपने बीते हुए कल के हर पल से कुछ नया सीखना शुरू कर देते हैं तो आने वाला कल के हर पल को खुशहाल बना सकते हैं। साहस से जानना होता है कि किससे नहीं डरना। उसी इंसान के साथ रहें जिसे जानने में दिलचस्पी है कि आपका दिन कैसा बीता। मैं अक्सर तस्वीरों को सफेद छोड़ देती हूँ, शायद इन्हें रंगों का इंतजार होता है। जब एक ही जोक पर दोबारा नहीं हंसते तो एक ही दुख पर दोबारा परेशान नहीं होना चाहिए। प्यार वो है जो आप दूसरों की खुशियों को अपने से अधिक मायने देते हैं। निषेध से आकर्षण बढ़ता है। जिस चीज का इनकार किया जाए उसमें एक तरह का रस पैदा होना शुरू हो जाता है। हम सबको सहन करना सीखना चाहिए, क्योंकि हमारी बहुत सी कमियों को दूसरे भी सहते होंगे। हाजिर जवाबी बहुत अच्छी चीज होती है, लेकिन क्रोध के समय ये घी के समान होती है। इच्छा, ज्ञान और कर्म जब शिव की ओर चलते हैं तो जीवन में पूर्णता आती है। किसी भी महत्वपूर्ण काम को लेकर जब चलते हैं तो कुछ लोग जुड़ते हैं, कुछ लोग अलग होते हैं, कुछ लोग विरोध करते हैं और बहुत लोग देखते रहते जाते हैं। यह सब प्रक्रिया है। जब लक्ष्य और उद्देश्य सही है तो हमें चलते रहना चाहिए। अपने आप को चुनौती देने का प्रयास अपने आप को जानने के लिए श्रेष्ठ प्रयास है। सफलता असफलता तो शब्द मात्र है, असली मजा तो काम में होती है। एक झूठे व्यक्ति को हमेशा अच्छी याददाश्त की जरूरत होती है। गलतियां हमेशा क्षमा की जा सकती हैं यदि आपके पास उन्हें स्वीकारने का साहस हो। अमीर हो चाहे गरीब, औलाद के लिए बादशाही होता है। एक बेहतरीन किताब 100 अच्छे दोस्त के बराबर है, लेकिन एक सर्वश्रेष्ठ दोस्त पुस्तकालय के बराबर होता है। यदि आप अपनी स्वयं की जीवन योजना तैयार नहीं करते तो संभावना है कि आप किसी और की योजना में आ सकते हैं। और क्या आपको लगता है कि उन्होंने आपके लिए कोई योजना बनाई होगी? यदि आपने वास्तव में खुद से प्यार करना सीख लिया तो फिर यह संभव ही नहीं है कि आपको ये दुनिया प्यारी न लगे। पछतावे से अच्छा है कोशिश करके फेल हो जाना। कुछ लोग महान उपलब्धियों का बस सपना देखते हैं, जबकि अन्य सफल लोग जागते हैं और उन्हें पाने के लिए प्रयास भी करते हैं। शिक्षा सबसे अच्छी मित्र है। एक शिक्षित व्यक्ति हर जगह सम्मान पाता है। शिक्षा सौंदर्य और यौवन को परास्त कर देती है। उतार चढ़ाव जिंदगी का हिस्सा है। कई बार आप उनकी नजरों में भी गिर जाते हैं जिनके दिन की शुरुआत आपको याद करके हुआ करती थी। आज नौमरी किसी के हीरो नहीं बने। जिंदगी जागना हमेशा ही फायदेमंद होती है, फिर चाहे वो नींद से हो या अहम से या फिर वहम से हो। जल्दी जागना हमेशा ही फायदेमंद होता है, फिर चाहे वो नींद से हो या अहम से हो या फिर वहम से हो। दोस्तों, ये कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर एक भी लाइन आपके दिल को छू गई हो तो मुझे कमेंट करके उस लाइन को लिख करके जरा मुझे बताना कि यह दिल में आपके छू गई है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।